स्टार्ट बाय इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ। मेरा नाम मानसी है, मैं एक पत्रकार हूँ, एक लेखिका हूँ। मेरी एक किताब छप चुकी है द साउंड ऑफ बूट्स के नाम से। अगर आपने नहीं पढ़ी है तो प्लीज़ ज़रूर पढ़िएगा। अभी जब मैं यहाँ बैठी थी, प्रोग्राम थोड़ा लेट हो रहा था स्टार्ट होने में, तो मैं इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल कर रही थी। ट्विंकल खन्ना, ऑल ऑफ यू नो हर, एक पोस्ट उन्होंने आज डाला हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि व्हाट इज़ कॉमन बिटवीन ह्यूमन एंड लीचेस, क्या सिमिलैरिटी है हम में और लीचेस में। एंड शी हैज सेड कि एक ही चीज़ कॉमन है कि जब हम किसी के साथ चिपक जाते हैं ना, तो छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसी प्रकार की हूँ मैं भी, कुछ छोड़ना मुश्किल हो जाता है। बहुत दिल से रिश्ते बनाती हूँ, इसलिए मेरा लेखन का जो स्टाइल है जो है वो विरह रस बहुत ज़्यादा मैं लिखती हूँ। विरह रस होता है जब आप किसी से बिछड़ जाते हैं या आपका डिस्टेंस का पीरियड होता है, उस टाइम पे जो वर्ड्स लिखते हैं। ऐसे ही कुछ एक नज़्म आज आपके सामने पेश करूँगी। मैं इसे अधूरी नज़्म कहती हूँ। मुझे लगता है कि इस प्रकार की जो नज़में होती हैं, इस प्रकार के जो गीत होते हैं, ये शायद कभी पूरे नहीं होते, क्योंकि एक हिस्सा आपका माजी में लटका होता है, पास्ट में, जहाँ आप चाह रहे होते हैं कि शायद उस वक्त कुछ अलग हुआ होता, और एक कदम आपका मुस्तकबिल में होता है, फ्यूचर में, जहाँ आप चाह रहे होते हैं कि शायद मैं ये सब भूल जाऊँ, शायद इस सबसे उबर पाऊँ। तो शुरू करती हूँ। कुछ सवाल लिए फिरते हैं, दिल में कैद एक आग लिए फिरते हैं। हम कुछ सवाल लिए फिरते हैं, दिल में कैद एक आग लिए फिरते हैं। रोज झुलसते हैं मेरी रूह के वो कोने, रोज झुलसते हैं मेरी रूह के वो कोने, जो तेरा नाम लिए फिरते हैं। यूं तो तेरा मेरा ना हो पाना, यूं तो तेरा मेरा ना हो पाना उतना ही तय था जितना रात और दिन का ना मिल पाना। फिर भी जब इस शाम को देखती हूँ तो लगता है कि नामुमकिन तो नहीं था ना। बस यही एक मलाल लिए फिरते हैं कि शायद इस सांझ जैसा कुछ, जो कुछ भागते पलों के लिए ही सही, पर रात और दिन के दामन को बांध देता है। शायद हमारी भी एक मोहब्बत वैसी ही होती, जो भले ही कुछ भागते दौड़ते वक्त से भी आगे जाते पलों को अपने अंदर छुपाकर हमारे दामन को साथ बांध देती। भले ही चंद लम्हों के लिए सही, उस सांझ की आस लिए फिरते हैं, उस सांझ की प्यास लिए फिरते हैं। रोज सुलगते हैं मेरी रूह के वो कोने, जो तेरा नाम लिए फिरते हैं। एक तेरी बेपरवाह हंसी है, एक तेरी बेपरवाह हंसी है, जो गूंजती रहती है मेरे मन के कूचों में। एक तेरी बेपरवाह हंसी है, जो गूंजती रहती है मेरे मन के कूचों में। अपने आंसुओं की चाशनी में डुबोकर, अपने आंसुओं की चाशनी में डुबोकर रह रह कर सुनती हूँ। और ये गुबार लिए फिरते हैं कि हंसी जितनी हमारी ये हुई उतनी किसी और की ना हो सकेगी। ये गुबार लिए फिरते हैं कि ये हंसी हमारी जितनी हुई उतनी किसी और की ना हो सकेगी। लेकिन शायद इस हंसी से ज्यादा तेरे गम की आस थी मुझे। शायद इस हंसी से ज्यादा तेरे गम की आस थी मुझे, क्योंकि हंस तो हम सबके सामने लेते हैं, पर रोते तो सिर्फ अपनों के सामने है ना। क्योंकि हम हंस तो सबके सामने लेते हैं, पर रोते तो सिर्फ अपनों के सामने है ना। तेरा अपना कहलाने का ख्वाब लिए फिरते हैं, तेरा अपना कहलाने का ख्वाब लिए फिरते हैं। रोज धधकते हैं मेरी रूह के वो कोने, रोज धधकते हैं मेरी रूह के वो कोने, जो तेरा नाम लिए फिरते हैं। तुमसे कभी कहा नहीं, लेकिन तुमसे कभी कहा नहीं, लेकिन रोज सोचते हैं कि तुम्हारे साथ बीता दिन मेरा कैसा होता। रोज सोचते हैं कि तुम्हारे साथ हर दिन जीना कैसा होता। शायद हर दिन मेरी होली होती और हर रात को एक ईद का चांद खिला होता। शायद हर दिन मेरी होली होती और हर रात को ईद का चांद खिला होता। आज भी यही इंतजार लिए फिरते हैं कि एक दिन तुम आओगे शायद ये सब अनकहा सुनने। आज भी यही इंतजार लिए फिरते हैं कि तुम आओगे एक दिन यही सब अनकहा सुनने। पर कब, ये हमें मालूम नहीं। कब, ये हमें मालूम नहीं। ना ही अंदाजा लगा पाते हैं, ना ही कोई अंदाजा लगा पाते हैं, पर फिर भी इस अधूरी मोहब्बत का एतबार लिए फिरते हैं। पर फिर भी इस अधूरी मोहब्बत का एतबार लिए फिरते हैं। और शायद इसीलिए रोज जलकर मरकर भी जीते हैं मेरे रूह के वो कोने।
और शायद इसीलिए रोज जल कर मर कर जी जाते हैं मेरी रूह के वो कोने जो तेरा नाम लिए फिरते हैं।